हेलो गाइस, गर्मी का मौसम आ रहा है। हमें यह नहीं पता होता है कि कौन सा एसी का प्रयोग करें, कौन सा है 100 स्क्वायर फीट में या 200 स्क्वायर फीट में 1 टन का एसी आराम से आ जाता है। उससे ज़्यादा एरिया हो तो हमें एसी का दूसरा स्लिप एसी या विंडो एसी, कौन सा एसी सबसे अच्छा होता है? तो स्लिप एसी सबसे अच्छा होता है। विंडो एसी से बहुत ही अच्छा स्लिप एसी होता है, इसलिए हमें स्लिप एसी खरीदना चाहिए। जितना स्टार रहेगा उतना बिजली का कम खर्चा होगा, इसलिए जितना स्टार वाला भी एसी का प्रयोग नॉर्मल एसी, एंट्रियल एसी या नॉर्मल एसी सबसे अच्छा होता है। इसलिए एल्युमिनियम का कॉयल या कॉपर कॉयल, तो कॉपर का कॉयल वाला एसी सबसे अच्छा होता है, इसलिए कॉपर का कॉयल